बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि प्यारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहे, जिसके जवाब में छींकने वाला यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम कहे। दोबारा सुन लीजिए कि छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहेगा, छींक सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहेगा, जिसके जवाब में वापस छींकने वाला कहेगा यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम।